6 नंबर की एक्सरसाइज, तुम लोग कमर कस के बैठ जाओ, आप लोग भी बैठ जाना। रेडी, स्टार्ट।
2 मिनट और है मात्र। डेढ़ मिनट की बात और है, हिम्मत रखिए थोड़ी। सैंतीस 91.3 एक्यूरेसी। लाइन मिस हो गई, नीचे निकालिए। ये देखो प्लस माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस, लाइन मिस स्टार्टिंग के अंदर। ये जब पैराग्राफ चेंज करा था ना उस टाइम पे लाइन मिस हुई है। हाँ जी, 29.7 90% एक्यूरेसी। 35 स्पीड 92.3 एक्यूरेसी। 39.7 90.2 एक्यूरेसी। शाबाश मेरे शेर। 31.8 85.6 एक्यूरेसी। 36 स्पीड 96.1 एक्यूरेसी। 39.5 99.2 एक्यूरेसी। बहुत बढ़िया। लाइन मिस हो गई ना, लाइन मिस कर दी, रुक भी गए बीच बीच में 2 बार। एक बार तो मैंने बताया आपको, ऐसा हो जाए तो बैग स्पेस देना है। 34.9 83% एक्यूरेसी। शुरुआत में लाइन मिस हो गई थी। शुरुआत तो रोकना थोड़ी चाहिए बीच में ऐसे। 36.1 94.8 एक्यूरेसी। 47.7 98.7 एक्यूरेसी। 31 स्पीड 89.7 एक्यूरेसी। 34.9 88.7 एक्यूरेसी। रंगलाल नीचे निकालिए, लाइन मिस हो गई, 2 बार हो गया, क्या हो रहा है। 41.8 97.1 एक्यूरेसी। 44.8 96.9 एक्यूरेसी। 42 स्पीड 93.4 एक्यूरेसी। 35.2 92.2 एक्यूरेसी। बहुत बढ़िया। 39 स्पीड 93.9 एक्यूरेसी। 41.4 96.9 एक्यूरेसी। 32.3 97.3 एक्यूरेसी। 35.9 99.99 की एक्यूरेसी। बहुत बढ़िया, 99 की एक्यूरेसी। 38.3 88.3 की एक्यूरेसी। एक्यूरेसी सुधारो हिंदी में। 37.1 96.2 एक्यूरेसी। हाँ जी। 35.7 86.2 एक्यूरेसी। आपकी तो एक्यूरेसी अच्छी आती है, नीचे निकालिए। वर्ड ही गलत हुई है ना। 44 स्पीड 92.9 एक्यूरेसी। हाँ जी, फर्स्ट नंबर पे मनीषा कितनी आई दिखाना। 47.7 98.7 की एक्यूरेसी। 46
46 किसकी आई है? 46, 45, 44, 44 दीपक की कितनी आई थी? 44.8 आई दीपक की। 2 नंबर पे दीपक। 3 नंबर पे 43, 44 पॉइंट फिक्स 44। 3 नंबर पे रोहित। एक बार मनीषा के लिए हिंदी में भी भाई जोरदार तालियां बजाओ। और एक्यूरेसी के लिए उधर कौन कौन, उधर लास्ट क्या नाम है? पवन के लिए एक बार जोरदार तालियां बजाओ।